हेलो दोस्तों, देखो सीखो स्टडी में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों करेंट और जीके से प्लस करके जो आपके क्वेश्चन पूछे गए हैं 18 सितंबर रेलवे ग्रुप डी में एग्जाम के क्वेश्चन है दोस्तों। जीके और करंट के सभी क्वेश्चन साथ ही साथ उसके जो उत्तर हैं वो मैं आपको बताऊंगा। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं दोस्तों। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही साथ अगर आपने देखो सीखो स्टडी को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब के लिए, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहें। देखिए दोस्तों, क्वेश्चन जो हमारे पास आया सबसे पहला नंबर, इसमें बताना था सबसे गंदा रेलवे स्टेशन कौन सा है। तो दोस्तों जो सबसे गंदा रेलवे स्टेशन है वो, उसमें दो नाम है, मथुरा मथुरा और शाहगंज। तो जो भी आपके ऑप्शन में हो दोस्तों उन पे आप टिक कर सकते हैं। ठीक है, मथुरा और शाहगंज। ठीक है, हरिद्वार जो है वो किस नदी के तट पर है दोस्तों, तो जानते ही हैं इसका जो सही आंसर हो जाएगा गंगा नदी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, बिग बॉस 11 के होस्ट जानते हैं दोस्तों। बिग बॉस जितने सारे इसके होस्ट किए हैं सब सलमान ने किए हैं, सलमान खान इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, रोड सेफ्टी कैंपेन के ब्रांड एम्बेसडर बताना है दोस्तों, रोड सेफ्टी कैंपेन के। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर है दोस्तों अक्षय कुमार, अक्षय कुमार है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, इसमें आपको बताना है एशियन गेम जो हुआ है उसमें गोल्ड सबसे पहले किसने जीता था। तो गोल्ड जो दोस्तों इसमें सबसे पहले जीता था वो नाम है बी पुनिया, बी पुनिया नाम है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, जग्गी वासुदेव को पद्म विभूषण किस चीज के लिए मिला, किस चीज के लिए मिला है जग्गी वासुदेव को पद्म भूषण। दोस्तों पद्म भूषण जो इनको मिला है वो मिला है अध्यात्म के लिए, अध्यात्म के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन लेने से पहले, आंसर बताने से पहले मैं बता दूं, जिन लोग जो जो लोग अभी एग्जाम देने वाले हैं, रेलवे एग्जाम स्पेशल वीडियोस नाम का एक प्लेलिस्ट है, ध्यान दीजिए, रेलवे एग्जाम स्पेशल वीडियोस नाम का एक प्लेलिस्ट है, इसी चैनल पे आपको मिल जाएगा देखो सीखो स्टडी पर। उसके सारे वीडियोस आप देख जाइए, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होंगे। साइंस के अधिकतर देखिए 50-60% से ज्यादा जो क्वेश्चन है उसी में से फंस रहे हैं दोस्तों, तो उनको आप देख लीजिएगा। ठीक है, आपके जो है फिर से मैं बता दे रहा हूं क्या नाम है प्लेलिस्ट का, रेलवे एग्जाम स्पेशल वीडियोस। ठीक है, देखो सीखो स्टडी पर ही आपको मिल जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, राजीव गांधी सद्भावना पुरस्कार किसको मिला। तो ये जो पुरस्कार है वो मिला है गोपाल कृष्ण गांधी को, गोपाल कृष्ण गांधी को दोस्तों मिला है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, पीसी चंद्रा अवार्ड किसको मिला है। पीसी चंद्रा अवार्ड जो मिला है वो मिला है आशा भोसले को। ठीक है, पीसी चंद्रा अवार्ड आशा भोसले। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट जो क्वेश्चन पूछा गया दोस्तों, आई डू व्हाट आई डू के लेखक राइटर का नाम, तो ये है हमारे रघुराम राजन। ठीक है, नेक्स्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, नाबार्ड अवार्ड 2010 किसको मिला था। तो जो नाबार्ड अवार्ड 2010 है वो किसको मिला है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों रेपको, लिख लीजिएगा रेपको माइक्रो फाइनेंस कंपनी है दोस्तों ये। ठीक है, रेपको माइक्रो फाइनेंस या फाइनेंस, फाइनेंस। ठीक है, इसको मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट और लास्ट जो क्वेश्चन है दोस्तों, गोल्डन बूट पुरस्कार किसको मिला। तो हैरी केन नाम है दोस्तों, हैरी केन को मिला है। ठीक है, गोल्डन बूट पुरस्कार। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, करंट प्लस जीके के ये कुछ क्वेश्चन हमारे पास आए हैं दोस्तों। 18 सितंबर 2018 रेलवे ग्रुप डी के एग्जाम में पूछे गए, तो आगे भी ये एग्जाम रिपीट हो सकते हैं दोस्तों। तो आशा करते हैं कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया, तो अधिक से अधिक वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। और फिर से मैं रिपीट कर दे रहा हूँ, रेलवे एग्जाम स्पेशल वीडियोज नाम का प्लेलिस्ट है, उसके सारे वीडियोज आप देख जाइए, आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होगा। तो आशा करते हैं वीडियो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। साथ साथ अगर आपने देखो सीखो स्टडी इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है
तो नीचे का बटन है सब्सक्राइब और बगल में एक बेल आइकन है दोस्तों, देखो सीखो स्टडी जो सब्सक्राइब कर लें, जिससे आने वाले सभी वीडियोस के अपडेट आपको मिलते रहे। जाते हैं वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा। देखते रहिए देखो सीखो स्टडी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।